गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। होप यू आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। कल जिस होटल में हम रुके थे उस होटल में से आज सुबह 8 बजे का चेकआउट था हमारा। एंड अगर आप ऋषिकेश आ रहे हो कुछ 3, 4 या 5 दिन के लिए तो मेक श्योर आप गोस्ट स्टेज में ज़रूर रुकना। और गोस्ट स्टेज में भी ये जो कलरफुल टाइप का है पीछे, इसमें रुकना है। ये जो दूसरा जिसमें आज हम लोग शिफ्ट हो गए जितना खास नहीं है, और हम लोग पक्का यहाँ से भी चले जाएंगे, कोई दूसरा और होटल देखेंगे। अभी थोड़ा खाने पीने के लिए बाहर जाते हैं, होटल्स देखेंगे। और आज सुबह हम लोग रिवर राफ्टिंग के लिए गए थे, पहले आप वो देख कर आओ, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे।
तो दोपहर को तो हम होटल में चले गए थे, वहाँ पे मैंने एडिटिंग किया एंड अभी हम लोग आए हैं राम झूला पर। खाना खा के अपने होटल रूम में आए और थोड़ा बहुत एडिटिंग किया और अभी लक्ष्मण झूला के बिल्कुल सामने है त्र्यंबकेश्वर मंदिर, अभी वहाँ पर आए। तो अनफॉर्चुनेटली त्र्यंबकेश्वर टेम्पल में आरती ख़त्म हो चुकी थी और मंदिर बंद हो चुका था। अभी एक दो शॉप पे बस जा रहे हैं, वहाँ से कुर्ता लेना हो, फिर कल कुर्ता पहन के जाएंगे इसलिए। से निकलने के बाद हमने पहले कुर्ता लिया और उसके बाद अभी डोसा हाउस आए हैं जो बहुत ही फेमस है और लक्ष्मण झूला के बिल्कुल साइड में ही है। ऑनियन डोसा, ऑनियन मसाला डोसा और ये सेठ लोग उत्तपम लिए। फिर बोलते कि हमारा पेट बाहर आ रहा है। भर भर की चीज़ खाने को चाहिए, दिन में 4 बार चीज़ खाता है साले फैल जाएगा किसी दिन, फैल के फट जाऊंगा, क्या होगा। आज के ब्लॉग के लिए इतने रखते हैं। इफ यू डू एंजॉय दिस वीडियो प्लीज़ डू हिट द लाइक बटन, डू सब्सक्राइब एंड आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट ब्लॉग। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार, जय हिंद।